न्यूज सुपर वन सत्याचा बुलंद आवाज अशाच ताज्या महत्वपूर्ण घडामोडी बघण्यासाठी सबस्क्राईब करा न्यूज सुपर वन श्रीरामपूर येथील सरकार मान्यताप्राप्त अल्पसंख्याक स्वयं अर्थसहाय्य संस्था मोहम्मद इब्राहिम एज्युकेशन सोसायटी संचालित अजमत फातिमा इंग्लिश स्कूल अँड ज्युनियर कॉलेज या शाळेत शहात्तरवा प्रजासत्ताक दिन उत्साहाच्या आणि आनंदाच्या वातावरणात संपन्न झाला आहे या कार्यक्रमाचे प्रमुख अतिथी सुप्रसिद्ध डॉक्टर मुश्ताक अहमद निजामी हे होते सुप्रसिद्ध विधिज्ञ ॲडव्होकेट समीन अजिज बागवान हे अध्यक्ष होते संस्थेचे सचिव मुबिन सर उपाध्यक्ष मतीन शेख सर फारूक अहमद शाळेचे हरिस मुबिन शेख फुरकान अहमद तुषार बंग प्राचार्य लुकस दिवे तसेच संस्थेचे विविध पदाधिकारी मान्यवर यावेळी उपस्थित होते कार्यक्रमाचे प्रमुख अतिथी डॉक्टर मुश्ताक अहमद निजामी यांच्या शुभ हस्ते ध्वजारोहण करण्यात आले यावेळी शाळेच्या वतीने अतिथी आणि मान्यवरांचे शाल पुष्पगुच्छ देऊन सत्कार करण्यात आला यावेळी शाळेतील विद्यार्थ्यांनी आपल्या कलागुणांचे सादरीकरण केले भाषणे राष्ट्रभक्तीपर गीते कवायत चित्तथरारक पिरामिड प्रात्यक्षिके सादर करून विद्यार्थ्यांनी मान्यवरांची आणि प्रेक्षकांची मने जिंकले त्याचबरोबर पूर्व माध्यमिक शाळेतील लहान गट विद्यार्थ्यांनी विविध विद्यार राज्यातील वेगवेगळ्या वेशभूषांचे सादरीकरण करून भूमिका पार पाडत प्रेक्षकांची शब्दासकी मिळवली तसेच विविध शालेय परीक्षांमध्ये गुणवत्ता प्राप्त विद्यार्थ्यांना प्रमुख अतिथींच्या हस्ते सन्मानचिन्ह आणि पदके देऊन सन्मानित करण्यात आले या प्रसंगी प्रमुख अतिथी डॉ मुश्ताक अहमद निजामी यांनी आपल्या भाषणात प्रजासत्ताक दिनाचे महत्व स्पष्ट करून विद्यार्थ्यांनी अभ्यासाबरोबरच मैदानी खेळाकडे जास्त लक्ष दिले पाहिजे आपले शरीर तंदुरुस्त ठेवले पाहिजे याकरिता शिक्षकांबरोबरच पालकांची देखील जबाबदारी आहे असे त्यांनी यावेळी सांगितले आणि उपस्थितांना प्रजासत्ताक दिनाच्या शुभेच्छा दिल्या रियली इट वॉज स्ट्रेस बस्टर प्रोग्राम आज हम लोग एक टेक्नोलॉजी यूज करते हैं मेडिसिन में आज जितने भी बीमारियां खास करके जो लोगों को ब्लड प्रेशर पड़ जाता है डायबिटीज का प्रॉब्लम है रात में नींद नहीं आती है तो अलॉन्ग विथ मेडिसिन हम कोई ना कोई एक स्ट्रेस बस्टर प्रोग्राम उनके साथ में देते हैं चाहे तो आप कोई वजीफा कीजिए आप किसी और मदद कोई किसी भी धर्म से रिलेटेड है तो आप कोई मेडिटेशन कीजिए योगा कीजिए नमाज पढ़िए उसमें एक स्ट्रेस प्लस्ट प्रोग्राम यह है कि बच्चों की जो हरकत होती है बच्चे जो हरकतें करते हैं वो प्योर और नेचुरल होती है उसमें किसी किस्म का दिखावा नहीं होता किसी किस्म की बनावट नहीं होती आज ये प्रोग्राम जो हमने देखा वाकई में ऐसा महसूस कर रहा हूँ कि आज छुट्टी का दिन है आज हम लोग कहीं चिल करने के लिए जाते हैं मैं ऐसा सोचता हूँ कहीं चिल करने के जाने की जरूरत नहीं है आज का स्ट्रेस पस्ट डोज हमारा पूरा हो चुका है और मैं हमेशा डॉक्टर मोहसिन साहब से मेरी एक शिकायत रहती थी डॉक्टर साहब अपनी मसरूफियात की वजह से यहाँ पे मौजूद नहीं है मैं आदि साहब से अभी जिक्र कर रहा था कि डॉक्टर मोहसिन साहब हमारे अजीज़ दोस्त हैं तालीम के ज़माने से मेरे उनसे हमेशा एक शिकायत रहती है डॉक्टर साहब एक नोबल प्रोफेशन को आपने छोड़ा है और एक हॉस्पिटल श्रीरामपुर में नहीं बन पाया इस बात का मुझे अफसोस है लेकिन मैं जब यहाँ आया मैंने यहाँ देखा मेरे अपने दो बच्चे भी यहाँ पे तालीम हासिल कर रहे हैं मुझे आज बड़ी बड़ा महसूस हुआ और मैं ये बात बहुत के साथ कह सकता हूं कि डॉक्टर साहब ने जो रास्ता अख्तियार किया है एक हॉस्पिटल तो नहीं बन पाया लेकिन मैं अल्लाह के उम्मीद करता हूँ कि यहाँ के आने वाले बच्चे सैकड़ों हॉस्पिटल बनाएंगे तो मैं एज ए डॉक्टर ज्यादा वकील बहुत देर से आप लोग समीन अजीज बागमान यांनी प्रजासत्ताक दिनाच्या शुभेच्छा देऊन आपल्या बोधप्रद भाषणातून विद्यार्थ्यांना प्रजासत्ताक दिनाचे महत्त्व पटवून दिले त्याचबरोबर भारतीय प्रजासत्ताकाने प्रत्येक नागरिकाला स्वातंत्र्य समता बंधुता शिक्षण भाषण मतदान इत्यादी मूलभूत अधिकार प्रदान केले आहेत तो प्रत्येक भारतीय नागरिकाचा अधिकार आहे त्यासाठी अनेक महान नेत्यांनी आपल्या सर्वस्वाचा त्याग केला आहे त्याची आठवण ठेवून आपण संविधानाचा आदर करून उपभोग घेतला पाहिजे प्रत्येक व्यक्तीने समाजकार्यातून देश कार्य साधले पाहिजे समाज हित जोपासले पाहिजे असे त्यांनी यावेळी आपल्या मनोगतातून व्यक्त केले सर्व भारतीयांना प्रजासत्ताक दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा दिल्या आणि शाळेला संविधान उद्देशिका भेट दिले आघाज बहुत सारी चिजो का होता की फिक्र हर कर नहीं पाता तो आप वही हजरात हैं जैसे कि हाजी मुबीन भाई होंगे हाजी मतीन भाई होंगे या डॉक्टर मोहसिन साहब होंगे कि आपने पूरी कोशिश पूरी मेहनत के साथ आज इस चीज की छोटी सी शुरुआत एक छोटे से पौधे से की और आज यहाँ पर माशाल्लाह जूनियर कॉलेज भी खड़ा है जैसा कि हमने देखा निज़ामी सर ने इस बात का जिक्र भी किया क्या कि आज का जो प्रोग्राम था उसे एक रिलीफ कहा जाएगा स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए किस तरीके से मेडिटेशन करना चाहिए एक अच्छा नमूना यहाँ पे आप लोगों ने पेश किया उसी के साथ मौजूद यहाँ पे स्कूल के प्रिंसिपल हमारे पुराने साथी सन्मान्य दिवेश सर अपने योगदान ये अमूल्य है सर अपने अपने प्रयत्न बरबर अपना सर्व टीचिंग स्टाफ सबसे पहले तो हम लोगों ने यहाँ के टीचिंग स्टाफ नॉन टीचिंग स्टाफ इनको भी मुबारकबाद देनी चाहिए एक बात मुझे यहाँ पे बड़ी अच्छी लगी और एक नई लगी भले ही पेरेंट्स सामने फोटोग्राफ्स निकाल रहे थे कोशिश कर रहे थे कि फोटो में मेरा बच्चा आना चाहिए मेरी बच्ची आनी चाहिए लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो फोटो में उसे पहचान पाए आपने जिस तरीके से प्रेजेंटेशन किया है हर बच्चा हमें अपना लग रहा था भले ये फोटो में आए या ना आए लेकिन मुझे ये लग रहा था कि ये मेरा बच्चा है ये मेरी बच्ची है

उनका भी फायदा हमें आने वाले दिनों में इससे ज्यादा होने वाला है पेरेंट्स ने इन चीजों का फायदा उठाना चाहिए मैं बच्चों को जाते जाते एक बात माँ बाप चुनना हमारे हाथ में नहीं होता है ना ये अल्लाह के हाथ की बात है कि अल्लाह हमें किस घर में किसके पेट में कब पैदा करेगा इसलिए माँ बाप हम चुन नहीं सकते लेकिन हमारे जिंदगी के कुछ फैसले हम ले सकते जिसमें दोस्त चुनना हमारे हाथ में होता है हमारी चुनना हमारे हाथ में होता है और सबसे बड़ी बात हमारे चुनना हाँ है। है तो तो वाले जिंदगी के लिए हमारे इस फ्यूचर के लिए बहुत अच्छे से अच्छे चुने हैं तो हम लोग इस चीज का फायदा उठाए दूसरी चीज यहाँ पे हमारे सामने जो प्रेजेंटेशन किया गया अब मुझे कुछ बात खुलकर कहने में यहाँ पे हर्ज नहीं होगा कि हम माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं माइनॉरिटी के मोहल्ले में स्कूल को चलाया जाता है तो ये सब चीजें करते वक्त बहुत छोटी-छोटी बातों का ख्याल रखना पड़ता मतलब म्यूजिक कैसा बजना चाहिए शाळेचे प्राचार्य लुकस दिवे यांनी आपल्या भाषणातून जीवनातील शिक्षणाचे महत्त्व पटवून देऊन प्रत्येक विद्यार्थ्याने जिद्द चिकाटी ध्येय ठेवून आपला आणि आपल्या समाजाचा विकास साधण्यासाठी प्रयत्नशील असले पाहिजे असे स्पष्ट केले आणि सर्व विद्यार्थी पालक शिक्षकांना प्रजासत्ताक दिनाच्या शुभेच्छा दिल्या या कार्यक्रमाला शाळेतील विद्यार्थी पालक तसेच शाळेच्या परिसरातील नागरिक मोठ्या संख्येने उपस्थित होते हा कार्यक्रम यशस्वी करण्यासाठी शाळेचे प्राचार्य लुकास दिवे सर सर्व शिक्षक वृंद शिक्षकेतर कर्मचारी विद्यार्थी यांनी अथक परिश्रम घेतले या कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन शाळेच्या विद्यार्थिनी आदिबा गयासुद्दीन काझे नुमेरा अबुजर सय्यद यांनी केले तर उपस्थितांचे आभार शाळेचे उपाध्यक्ष मतीन शेख यांनी मानले न्यूज सुपरवनसाठी संकलन विभाग श्रामपूर